तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग ठीक ही रहोगे। जैसे कि आप सभी लोग देख ही पा रहे हो, मैं टीम आप लोगों को एक ट्रिक दिखाने वाला हूँ। ये जो आप 75 जो लेवल है बिना ये सब लेवल के और बिना टॉर्नेडो शील्ड और हैमर के, हाँ वो सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कैसे आप मतलब उसके बिना कैसे। सबसे पहले अपडेट में जाना है। इसको देखते तो 7 लेवल जितना लेवल कर सकते हो करिए और इसको एम को भी थोड़ा बढ़ा दीजिएगा। मैक्स संभव ना हो तो मैक्स कर दीजिएगा। मतलब जितना आप कर सकते हैं कैसल को इतना जितना लेवल कर सकते हैं को थोड़ा बहुत डैमेज लग सकता है। और हाँ पत्थर को थोड़ा लेवल कीजिएगा, 8 या 7 या 9 कीजिएगा। मैक्स हुआ तो आपका बहुत फायदेमंद रहेगा। कैरेक्टर में जाने के बाद आपको आर्चर लेना है। आर्चर को इतना लेवल कीजिए, इतना लेवल जितना भी हो सकता है आपका, हाँ भाई इतना लेवल कीजिए। इतना में से किसी को लेवल कर लीजिए। सबसे पहले मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। ओके हाँ इतना आप कर सकते हैं जितना आप मतलब आपके जितने पॉसिबल हो सकते हैं। हाँ और भी दिखाते हैं इतना 8 लेवल करता है जितना ये स्पीड बढ़ा देता है। स्पीड अप ये देखिए लिखा है प्रोडक्शन स्पीड अप और इसको मैक्स करना है। जैसे एक इसको मैक्स करना है, ये बहुत ही जरूरी है। हाँ तो बैकअप करते बैठने के बाद ये 75 जो लेवल का इसको बढ़ाना है। ये ड्रैगन बॉस आ गया है। ड्रैगन बॉस के एचपी जा रहा है। इसको एक दबाना है, इसको दबा दिया और इसको वेट करना है। वेट करना जिससे कि ये को थोड़ा देना है। एचपी जा रहा है और दोनों से सामने से ही हो जाएगा। मैं फ्रॉड हो रहा हूँ। आपको कम ये आजकल और ये बार इसको छोड़ना देखिए। और ये फ्रॉग इसको एयर को मार रहा है, एयर में मार रहा है। देखिए इसको एयर को छोड़ना है तो थोड़ा बहुत डैमेज होगा। देखिए ये इसको डैमेज नहीं होगा। मतलब खोल दीजिए क्या बोल रहे हैं। देखिए आगे इसको डैमेज कर रहा है। देखिए देख सकते हैं। और ये गोलम टेक डाउन होने वाला है। पूरा टेक डाउन हो गया। अब ये इसको आगे से टेक डाउन करेगा। इससे पहले हम लोग कर देना और ये आगे से टेक डाउन कर रहे हैं। दोनों को देखिए कितना इसका लाइफ कितना कम जा रहा है। बहुत ही जा रहा है, बहुत जा रहा है। और ये इसका बहुत सारा आर्मी आ गया। देखिए ये बहुत मारने वाला है और ये मर गया। अब मैं ये सब छोड़ रहा हूँ। देखिए ड्रैगन बॉस मार गया। समझ नहीं आया तो वीडियो को रिप्ले करके देख लीजिए और समझ लीजिए। जैसा नहीं है वैसे मेरे पास थोड़ा बहुत मैच ले रहा है। बाद में निकालूंगा। देखिए इसका भाई जी ने अभी तक नहीं मारा। देखिए कितने सारे कैरेक्टर इसमें घुस गए हैं। ये वाला बस तो देख लीजिए। इनमें से 30 डायमंड देगा बट मेरा 30 डायमंड फेल हो गया।
मार दिया। ओ भाई ये तीनों ऐसा मैं पाएगा। क्लियर चलेगा मुझे। भाई कहाँ गया? यहाँ पर देखिए न्यू कैरेक्टर दे दिया। कहाँ ये तो जेली में हुआ। कहाँ वही कैरेक्टर दे दिया। कहाँ कैसे बनेगा जेली कैरेक्टर नहीं होगा दिया कोई नहीं दिया। पता नहीं ये लॉजिक कैसे हो गया। मतलब गोल ले लेता है। गोल से मैंने ये लिया या पूरा पैसा बच गया। हम ये बस फटाफट कर रहे थे। देखिए कितना पैसे देते हैं वो। अच्छे से मैक्सिमम है कुछ भी। आपको याद रहने से आपको ये बहुत ही अच्छा मिल जाएगा। बाकी में वो जो 3 वाला जो है ना 3 उसको हरा के मैं दिखा दूंगा। तब तक के लिए बाय बाय। उसमें थोड़ा बग भी लग सकता है। बहुत थोड़ा टाइमर लगेगा। मैंने पिछली वाले आइडिया में नहीं चला था। आईडी में बहुत बग लगा था। और ये वाला जो मेरा है वो मैच कर दिया। आज के लिए इतना ही काफी। अब तक के लिए गुड बाय।